रहा है कि उसने स्कूल कभी नहीं गया है सीखने, खुद से सीखा है, यहाँ बहुत सालों से रहता है और बहुत पैसा कमाता है ये। अमेरिका की धरती से जोहार दोस्तों। तो आज क्या हुआ, हमारे घर में एक जो बर्तन धोने का मशीन होता है, उसको डिश वॉशर बोलते हैं, वो टूट गया है। तो अब उसको इंस्टॉल करना पड़ता है। उसको इंस्टॉल करना है, नया लगाना ट्रिकी होता है, तो उसको इंस्टॉल करने के लिए आपको एक मज़दूर हायर करना पड़ता है। तो वो मेरा दोस्त है ब्रायन, वो आ रहा है, वो मज़दूर है। तो उसको कितना पैसा मिलता है और वो बर्तन धोने का मशीन कितने का आता है, वो अभी आज की वीडियो में बताने वाला। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहना आप। तो यहाँ जा रहे हैं अभी हम उस दुकान में जो बर्तन धोने का मशीन है उसको लेने, बताते हैं वो कितने का आता है। फिर इसको अभी पानी गिरने वाला है तो उसमें कार में भर के ब्रांड के साथ वापस लेके जाके इंस्टॉल भी करना है उसको। तो ये पहुँच गया दुकान में। यहाँ पर अलग अलग कीमत का है। ये अमेरिका का सबसे बड़ा घर में जो सामान मिलता है ना, उसका दुकान है ये, होम डिपो बोलते हैं। तो देखो कितने का है। ये सबसे सस्ता है $369, तकरीबन होगा 30,000 रुपये का। और जितना मतलब सबका रंग तो एक ही जैसे है, बस वारंटी है किसी में। जैसे इसमें जो है 10 साल का वारंटी है, ये सेम साइज़ है, वैसे ही है 70,000 रुपये लगभग का। लेकिन मैं ले रहा हूँ इसको, ये वाइट वाला अच्छा नहीं दिख रहा है। ये वाला जो है $476 का है और ये वाला $404 का। तो मैं इसको ले रहा हूँ $404 को। तो हुआ क्या, वो स्टॉक में ही नहीं था जिसको हमने पसंद किया, तो हम दूसरा दुकान जा रहे हैं। इनका पूरा ब्रांच फैला हुआ है अलग अलग इस शहर में, तो हमको अभी वहाँ जाना पड़ेगा, देखते हैं वहाँ स्टॉक में है कि नहीं। वो टॉकिंग अबाउट हाउ यू डोंट वांट टू वियर मास्क एंड थिंग्स लाइक दैट। I know. तो हम दूसरे दुकान में भी आए थे, तो यहाँ पर भी स्टॉक में नहीं था। ये लोग ज़बरदस्ती उसको रखे रहते हैं कम प्राइस वाला को, ताकि वो लोग डिलीवरी करेंगे तो ज़्यादा पैसा लेंगे। ये सब चालाकी करते हैं बड़े बड़े दुकान वाले। दूसरा को ज़बरदस्ती लेना पड़ा जो $100 ज़्यादा था, मतलब 45,000 वाला हमको डिश वॉशर लेना पड़ा। तो अभी वो बिल बना रहा है, फिर उसको लेके जाके अभी इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके अंदर सारा सामान रहता है फिटिंग का। ब्रायन खाना ऑर्डर कर रहा है। The new Large Coke. large Coke, yes, please. Okay. Hold on, please. Second order, thank you. Okay, hold on, please. Just fries is okay. That's all? Yeah. Can I have one for large French fries? Yeah. Okay. तो वहाँ ऑर्डर करते हैं और वहाँ पर पिकअप तैयार रहता है ये खिड़की पे। तो ये तैयार हो गया इधर, How are you? यहाँ पे करना पड़ता है। Yes, please. Okay. 2 मिनट में तैयार हो गया। ये Thanks so much. प्राइस लिया मैंने, ज़बरदस्ती कर रहा था ब्रायन भाई साहब जो है मुझे खाने के लिए। तो फाइनली वापस पहुंच गए हैं। यहाँ पर इसको इंस्टॉल किया जाएगा। जैसे ये स्टोव होता है ना, वैसे ही एक ये जो उसके जैसे दिखता है, स्टोव के जैसा ही डिश वॉशर जो है, बर्तन धोने का मशीन। इसके अंदर तुम कप प्लेट वगैरह रख सकते हो, इसके बारे में अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो फिर लोग यहाँ धोते नहीं है ना बहुत हाथ से। अमेरिका में अगर कमाई भी है तो खर्चा भी है, मतलब झटके 2 मिनट में वो मशीन जो है काम करना बंद कर दिया था। 45,000 का सामान लगाना पड़ा, पता नहीं कितना दिन जाएगा। 1 साल का वैसे वारंटी है इसमें, देखते हैं पर कितना समय तक जाता है। अभी इंस्टॉल करना पड़ेगा, बताता हूँ अभी वो इंस्टॉल करने का कितना पैसा लेता है। बहुत कुछ उसमें सामान नहीं रहता, नीचे में कुछ रहता है उसका पटरी सा, उसमें फिर उसको अंदर डाल देना है। बीच में उसका what do you want pan? The light? तो फाइनली हमने काम ख़त्म कर दिया है और काम में लगा होगा तकरीबन 4 घंटे बिताया होगा गाड़ी वाड़ी में जाने वाने सबको करके। ब्रायन का कुल काम था लगभग आधा घंटे का काम रहा होगा, मैक्सिमम 45 मिनट का। उसने $400 लिया है, तकरीबन 30,000 रुपये। तो ये यहाँ के मज़दूरों की कमाई है। खासकर अगर आपको ब्रायन को सब काम आता है, उसको मतलब इलेक्ट्रिशियन का काम, प्लम्बिंग का काम, वो तमाम काम
आपको लगता होगा सिर्फ डॉक्टर इंजीनियर लोग बहुत पैसा कमाते हैं, उससे ज़्यादा मजदूर लोग कमाते हैं। डिपेंड करता है कि आपके पास किस तरीके का मजदूरी का अनुभव है, किस तरीके के मजदूरी का स्किल है। ये बहुत लोग अमेरिका के बारे में नहीं जानते हैं। उसके बारे में एक रिसर्च करके मैं बताऊंगा कि आपको कौन सा कोर्स पढ़ना चाहिए। उसमें बहुत पैसा है, इतना तो है। सिर्फ पैसा ही नहीं, आपके पास वो कला भी रहती है। राइट ब्रायन? I don't know. I don't said what you say. I said how you do everything. You do plumbing, Yes. you do welding, Yeah. electronic, and you didn't go to school for that, No. right? You just learned. God gave me the skill. Yeah. Everything come from God on my life. Yeah. वो बोल रहा है कि उसने स्कूल कभी नहीं गया है सीखने, खुद से सीखा है। यहाँ बहुत सालों से रहता है और बहुत पैसा कमाता है ये। What do you do with all the money, Brian? Oh, I have so many things I can do, so many different things. I cannot explain. You know? Of course, I'm just kidding. That's okay. Left or right, straight? We'll go straight. Okay. So Brian works so hard. He works every day. He doesn't work for any company. मतलब किसी और कंपनी के लिए नहीं काम करता है। ये अच्छी बात रहती है। You don't work for any company. No. You make your own schedule. Yes. Do you like that way, or you would rather work for somebody? Oh, I prefer to do it for myself. You know, I can do it anytime. I can start anytime. I can work any days I want. Would you recommend anybody to go to school, or would you recommend like they should just learn the skill and then work? I think it's good to learn a skill and do it by myself. You know, you can do whatever you want, anytime you want. You know, you can charge any price you want. Right. And you can. And I think that's the best way. I have no boss. Right. If you do your own boss, is I think that's a better for life. You know. Yes, that is true. Yeah. किसी के लिए काम मत करो, खुद का काम करो। ये वो बोल रहा है। खुद का गाड़ी चलाता है, पैसा कमाता है, बहुत पैसा कमाता है और वो कैश लेता है बस। You only take cash, right, Brian? Sometimes I have people give me check, but like 99. You prefer cash? 99% is cash. 99%. तो उसमें फिर बहुत आपको टैक्स भी नहीं देना पड़ता, तो वो फायदा होता है। तो ये सारा तुम आप जहाँ से भी हो, छोटे जगह से हो भाई, तो आप छोटे जगह से हो, जहाँ से भी हो, आप निश्चित रूप से ऐसे स्किल का उपयोग करो। आप फालतू चीज़ों में समय मत बिताओ। मुझे सवाल पूछते हो तो सवाल भी बराबर से पूछा करो। क्या आपको जानना है, क्या नहीं जानना है। कुछ भी हाय हेलो करते रहते हो, फिर ये बोलते हो कि क्या मैं सवाल पूछ सकता हूँ। सवाल पूछने के लिए मैं बोलूँ तो सवाल पूछो सीधा, उसी चीज़ को मत पूछते रहो, ठीक है। अपने टाइम का सही उपयोग करो ताकि तुम वो स्किल सीख सको। I was just saying that they should all learn plumbing and electrician work. Yeah. Yeah, it's very important skill. Hardwood floor, tile. Yeah. So basically, I can build I build a house for myself. You know. जितना घर दिख रहा है वो सब घर ब्रायन बना सकता है, पूरा सब चीज उसमें का। तो ये स्किल है उसके पास। Maybe you can teach me, Brian. If you wish, if you have the time, why not? Yeah. Just ask. ब्रायन को मैं बोल रहा हूँ मेरे को सब काम सिखा दे। I'm just explaining what you just said in Hindi. Okay, in your language. Yeah. तो वो बोल रहा है मुझे सिखा देगा वो सारा काम। मैं इंटरेस्टेड हूँ, मुझे बहुत आता नहीं इस तरीके का स्किल, लेकिन ये बहुत बड़ा स्किल है। इसके बारे में मैं सही में एक बहुत अच्छा वीडियो बनाने वाला हूँ और तुम इस पर फोकस करना। और फोकस करने के लिए, स्किल सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, मेरे चैनल से जुड़े रहना। मैं इस तरीके के आम लोगों का जो जीवन है, जो शायद टीवी सिनेमा में नहीं दिखेगा, वो दिखाने की कोशिश करते रहता हूँ। खासकर जो छोटे जगह के लोग हैं, जो बहुत पढ़े लिखे नहीं होते हैं, डिग्री नहीं होती है, लेकिन उनके पास स्किल होता है। तो वो जो हमारा स्किल होता है उसको कैसे बड़े जगहों में, दूसरे देशों में उपयोग करते हैं, उसके बारे में और आगे जानकारी देते रहेंगे। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में अमेरिका की किसी नई जगह को दिखाते हुए, अमेरिका की किसी नई चीज़ के बारे में, नई कहानियों से आपको जोड़ते हुए। शुक्रिया, जोहार। Thanks so much. Right. तो कहीं पर भी रह रहे गांव वाले दोस्तों, आने वाले वीडियोस में मैं अमेरिका में अलग अलग तरीके के लेबर मजदूरी, यहाँ अमेरिका में अलग अलग तरीके के पढ़ाई करने हैं लोगों के बारे में वीडियो बनाता रहूँगा, उनको आपके साथ शेयर करता रहूँगा। तो अगर अभी तक चैनल से जुड़े नहीं है तो सब्सक्राइब करते हैं, जुड़ना ज़रूर। और अगर इन वीडियो से आप कुछ सीख पाते हैं या कुछ उस तरीके के पढ़ने की लालसा जगती है तो ज़रूर सीखने की कोशिश करना, उसको करने की कोशिश करना। मैं इस तरीके की वीडियोस आपके साथ शेयर करता रहूँगा।